क्योंकि इसका जो फ्लो देखना पूरा पूरा फ्लो जो है ये इस जगह से है और ये यहाँ देखो. Remarkably, the holiest temple survived almost unscathed. Was this an act of the gods? ये मैं अब इस बोल्डर जो बोल्डर इस बोल्डर ने पूरा मंदिर को बचाया है, हम उस बोल्डर को मेजर कर रहे हैं. इससे जो है उन्होंने जो है जब बाद में बोल्डर आया बोल्डर यहीं रुक गया. इस बोल्डर में फिर मंदिर का जो वाटर फ्लो था उसको डाइवर्ट कर दिया, जो माने वाटर का डिस्ट्रीब्यूशन हो गया. तो अटैक ज़्यादा मंदिर में न पड़ करके साइड में अटैक ज़्यादा पड़ा. मैं समझता जो मैं 20-22 साल से इस एरिया में काम कर रहा हूँ, ये मेरे लिए भी एक मिस्ट्री है कि इतना बड़ा बोल्डर जो यहाँ पहुँचा और इसने टेम्पल को बचाया. ऑलमोस्ट ये एक मैजिक है, आप उसको मैजिक. But the question remains, where did the tsunami-like wave come from? The